दोस्तों एक ऐसा पक्षी जिसका चोंच एक जूते की तरह दिखाई देता है, उस पक्षी का नाम है सूबिल। ये सूबिल बहुत बड़ी चिड़िया है जिसकी लंबाई 4 से 5 फुट तक होती है। ये मछलियां, गिरगिट, सांप, चूहा जैसे जीवों को अपना शिकार बनाती है। सूबिल पूर्वी अफ्रीका से सूडान और जाम्बिया तक निवास करती है। ये 35 ईयर्स तक जीवित रहती है। विश्व भर में ये 5 से 8 हजार ही हैं। इनके चोंच 9 इंच लंबी और 4 इंच चौड़ी होती है। इसका नाम ही सूबिल इसलिए पड़ा क्योंकि इसका चोंच एक जूते की तरह दिखाई देता है। दोस्तों ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।